अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। फूड डायरीज़ में आप सबको वेलकम। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मटर और चिकन पुलाव। वीवर्स, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आप सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिल सके। अब हमने एक बर्तन लिया, हमने उसमें ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म कर लिया और हमने इसमें प्याज डाला। और अब प्याज अच्छे तरीके से जब थोड़ा सा पक जाएगा, यानी कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, हम इसमें गोल लाल मिर्च डालेंगे। इन दोनों चीज़ों को फ्राई करेंगे। ये जब थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट। जैसे ही हम इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट डालेंगे तो एक बहुत ही अच्छी खुशबू आपको आएगी। और साथ ही हमने इसको थोड़ा सा भून लेना है। जैसे ही ये पकेगा, अच्छी तरीके से फ्राई होगा, फिर हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। याद रहे कि चिकन साफ़ हो, धुला हुआ हो, क्योंकि सफाई जो है वो बहुत ज़रूरी है। चिकन डालने के बाद हमने चिकन को अच्छे तरीके से फ्राई किया। इसका कलर चेंज हो गया, इसको भून लिया हमने, अच्छे तरीके से फ्राई किया। जब तक हमारा चिकन रेडी होगा, हमने फ्रीज़ जो मेरे पास मटर थे वो मैंने निकाल लिए थे और मैंने उनको निकाल कर पानी में डाल के रख दिया था ताकि वो अपने नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए। अच्छा, तो यहाँ पे हमारा जो है चिकन ये अच्छे तरीके से फ्राई हो रहा है ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए और ये थोड़ा सा गल जाए। ये हमारा जल्दी से बनने वाला पुलाव है, जिसमें अब हम ऐड करेंगे गरम मसाला, जिसमें ज़ीरा है, काली मिर्च है, दालचीनी है, बड़ी इलायची है, जो गरम मसाले की चीज़ें होती हैं इसमें सारी वो ऐड है। इसको डाल के भी हम अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे और साथ ही इसमें हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद हम इसको भूनेंगे और टमाटर अच्छे तरीके से गल जाएंगे तो फिर हम साथ ही इसमें नमक ऐड कर देंगे। हल्का सा नमक डाल दिया हमने और फिर साथ ही हमने इसमें बिरयानी मसाला डाल दिया। ये पुलाव मैं बच्चों के लिए बना रही थी तो मैंने इसमें ज़्यादा स्पाइसेस ऐड नहीं किए और बिरयानी मसाला ऐड किया है और नमक ऐड किया है और गरम मसाला ऐड किया है, गोल लाल मिर्च ऐड की है। साथ फिर हम इसमें डाल देंगे जो हमने फ्रीज़ मटर निकाले थे फ्रिज से, हम वो डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि मटर कुछ बेहतर हो जाएं और गल जाएं। जैसे ही थोड़े से मटर गलेंगे और बाकी मसाला भी पक जाएगा तो हम इसके अंदर आलू ऐड कर देंगे। आप यहाँ देख सकते हैं कि शक्ल कितनी प्यारी है, ऑयल भी ऊपर आ गया है। और अब हम इसमें आलू ऐड करेंगे क्योंकि बच्चों को आलू बहुत ही पसंद होते हैं। हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। आलू ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से पकाएंगे ताकि इसका मसाला कच्चा ना रहे, टमाटर भी मैश हो जाएं। और जैसे ही ये अच्छे तरीके से पक जाएगा, ऑयल ऊपर आ जाएगा, हम इसके अंदर पानी ऐड कर देंगे। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो मिल सके। और अब हमने पानी डालने के बाद नमक टेस्ट किया, नमक कम था तो मैंने और ऐड कर दिया था। मैंने चावल इसमें डालने हैं। अब पानी ऐड करके व्यूअर्स हमने इसको पकने के लिए रख दिया ताकि हमारे आलू और मटर अच्छे तरीके से गल जाएं और चिकन भी अपनी नॉर्मल हालत में आ जाए और अच्छे तरीके से गल जाए। और व्यूअर्स, अगर आप हमारी वीडियो देख रहे हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। अब हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। चावल हमने बहुत अच्छे तरीके से वॉश कर लिए थे। वॉश करके हमने उनको आधे घंटे के लिए भिगो दिया था और मैंने कच्ची बासमती के चावल लिए, मैंने इनको भिगो के रख दिया था। अब मैंने इसमें चावल ऐड कर दिए हैं और मैंने इनको पकने के लिए रख दिया। जैसे ही चावल पकना शुरू हुए, पानी कम हो गया इसका, तो फिर मैंने लो फ्लेम कर दी, मीडियम लो फ्लेम इसकी कर दी। और उसके बाद जैसे ही मैंने देखा कि अब पानी बिल्कुल कम है तो मैंने इनको अच्छे से मिक्स किया और उसके बाद मैंने दम वाली जो थी फ्लेम की और दम वाली फ्लेम करके इनको हमने दम पे रख दिया। देखें, आप देख सकते हैं कि कितना, सिर्फ 3 से 4 चीज़ों में हमने ये पुलाव रेडी किया है। ना ही हमने इसमें दही ऐड की है, ना ही हमने कोई एक्स्ट्रा स्पाइसेस ऐड की है। आप देख सकते हैं कि हमारे चावल कितने खूबसूरत बेहतरीन बन के तैयार हैं और ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं क्योंकि ये हल्के फुल्के होते हैं, इनमें ज़्यादा स्पाइसेस नहीं होते, तो बच्चे बहुत लाइक करते हैं। अल्लाह हाफिज़।